दोस्तों मैं आज आपके लिए नई वीडियो लाया हूँ। ये है कूलपैड हमें इसका चार्जिंग यूएसबी पोर्ट चेंज करना है। ये यूएसबी पोर्ट चेंज करना है, चार्जिंग सॉकेट। पहले तो हम इसको खोल लेते हैं, है ना दोस्तों। खोलने फटाफट से खोल लेते हैं हम इसे, है ना। कूलपैड मॉडल है इसका कूलपैड 8298-800। इसका मॉडल नंबर है ना। हमें इसका यूएसबी पोर्ट चेंज करना है, तो इसके लिए हमें इसको खोलना पड़ेगा। तो हम इसको फटाफट से खोल लेते हैं, इसके सारे स्क्रू, है ना। ये देखो, ये रहा ये सेंस, पीछे फिंगरप्रिंट का पत्ता भी यहाँ पे लगा हुआ है। ये खोल लिया दोस्तों, बड़ी मुश्किल से खुला है। ये रहा इसका चार्जिंग सॉकेट। पहले हम इसको निकाल लेते हैं। अभी ये वाला हम पत्ता निकाल लेते हैं। ये पत्ता निकाल लिया। अब हम जो है ये चिपका हुआ है, इसको भी निकाल लेते हैं। ये निकाल लिया हमने। अब इसमें ये जो सॉकेट दे के रखा है, अब हम इसको हिट करके निकालते हैं ना दोस्तों। तो हिट करके निकालते हैं। पहले हम अपनी ब्लोअर मशीन को चालू कर लेते हैं, ठीक है। जब ब्लोअर मशीन हमने चालू कर ली, और हम इसमें हल्का हल्का हम इसमें पेस्ट लगा देते हैं, ताकि ये इसमें हल्के हल्के हम सोल्डिंग कर लेते हैं, है ना। सोल्डिंग कर लेते हैं पहले। ये अब हम इसको गरम करके निकाल लेते हैं, ठीक है। तो पेस्ट इसमें पेस्ट लगा के गरम करके निकाल लेते हैं, ठीक। देखो दोस्तों, निकल गया चार्जिंग सॉकेट हमारा गरम करने के बाद, ठीक। अब हम अपनी ब्लोअर मशीन को बंद कर देते हैं। ब्लोअर मशीन से हम बिठाएंगे नहीं, हम सॉकेट नॉर्मली हाथों से बिठाएंगे, ठीक। तो ये अब हम इसका चार्जिंग सॉकेट कौन सा लगता है हम इसमें देख लेते हैं, ठीक है दोस्तों। लगा के ये ऐसा सॉकेट है, इसका अजीब ही प्रकार का सॉकेट है दोस्तों। कोई बात नहीं, फिर भी हम लगाएंगे चार्जिंग सॉकेट, है ना। हम लगा के इसमें लगाते हैं हम चार्जिंग सॉकेट। तो हम हाथों से लगाएंगे, ना कि ब्लोअर मशीन से, है ना। हम पहले इसके देखो दोस्तों, चार्जिंग होने लगा है हमारा मोबाइल।